गाइस आज हम अपनी वॉच की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। तो गाइस अनबॉक्स तो है लेकिन आपको बस दिखा देते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस ये रही, इसका नाम है रेडमी अच्छा, हमको सिखा रिया है। अच्छा, और जब सो वॉच, जो आप देख सकते हैं। इसके स्ट्रैप्स वाओ, वेरी डेंजरस। भी बहुत स्ट्रॉन्ग है और इसको खोलने के लिए ऐसे नहीं होता, इसको खोलने के लिए कुंडी है, वहाँ से होता है। तो गाइस अब इसको दिखाते हैं ये एप्स। गाइस अगर कहीं फ़ोन गुम हो जाए तो आप ये जो देख रहे हैं आप, ये वाली ऐप येलो येलो जहाँ पर फ़ोन वाइब्रेट हो रहा है, इसको आप दबाएंगे ओके। तो ये हो जाएगा। अभी तो ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं है ना, इसलिए नहीं हो रहा। तो गाइस इसमें अलार्म भी है और टाइमर भी है। ये दे आप देख सकते हैं, मैंने अलार्म लगाया था और मैं 7 बजे उठा था। तो गाइस उसमें वो भी टाइमर भी है, सेटिंग में पिन भी है, दिखाता हूँ आपको। ये देखें, ये रही। अभी तो मैंने सेट पिन नहीं किया है क्योंकि मुझे पिन अच्छी नहीं लगती। तो गाइस अब आपको दिखाते हैं कि इसमें वॉलपेपर्स कितने हैं। तो गाइस इसमें बस 3 वॉलपेपर्स हैं, एक ये है, एक ये है और एक ये है। मुझे तो गाइस ये वाला अच्छा लगता है और ये वाला, लेकिन ज़्यादा अच्छा मुझे ये क्वालिटी वाला लगता है। गाइस अब आपको दिखाते हैं ये। तो गाइस अगर हम ऐसे, अगर बंद होगी, ऐसे किया ऑन होगी। तो गाइस ये है और इसमें टॉर्च भी है, देख सकते हैं आप टॉर्च। तो गाइस अब आपको दिखाते हैं इसमें ये देख सकते हैं, इसमें ये भी है। अगर वॉच कहीं गुम हो जाए यहाँ से फ़ोन से अगर फ़ोन से कनेक्ट हो तो उसको कर सकते हैं। तो उसको एक ऐप आ रहा होता है एप्लीकेशन, उसको दबाते हैं तो हो जाता है। तो गाइस अब ये इसमें म्यूट वाला भी है, अगर किसी की कॉल आए वॉच पर उससे कनेक्ट हो तो म्यूट ऐसे सारा उससे हो जाता है। तो गाइस इस पे सॉन्ग्स भी लग सकते हैं बहुत आराम से। तो गाइस अब इसको आपको दिखाते हैं प्राइस। इसकी प्राइस है 11,000। तो गाइस मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। अब आपने इसका पूरा देख लिया। तो गाइस अब इसी ब्लॉग को एंड करने से पहले एक और बात, यहाँ पर सिम भी डाल सकती है। अभी तो मैं सिम नहीं डाली क्योंकि मैं अभी तलाश कर रहा हूँ सिम कहाँ से मुझे मिलेगी। गाइस तो अब हमने अनबॉक्सिंग सारी कर लिया, मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। इसी ब्लॉग को ऐड करते हैं। ओके।